देखिए जैसे मैं स्टीयरिंग टर्न कर रहा हूँ ये आवाज़ कर रहा है। तो इसका पावर स्टीयरिंग का ऑयल बिल्कुल ख़त्म हो गया और इसका पंप आवाज़ कर रहा है। तो ये ज़्यादा कोई इशू ना लाए, इसलिए हम इसको चेक करवाते हैं। इसमें ऐसा सीधी चलाने में तो कोई इतनी आवाज़ नहीं आ रही, सही चल रही है। बट अगर कोई बम्प आता है बीच में तो इसका स्टीयरिंग आवाज़ कर रहा है, और टर्न लेने लगता हूँ तो इसका स्टीयरिंग आवाज़ कर रहा है। और क्योंकि इसमें पावर स्टीयरिंग ऑयल बिल्कुल भी नहीं है तो इस वजह से स्टीयरिंग बहुत ज़्यादा हार्ड चल रहा है, बिल्कुल मैनुअल स्टीयरिंग हो गया इसका। अब देख सकते हैं स्टीयरिंग की कंडीशन कैसे आवाज़ कर रहा है। अभी मैं गैराज में लेके आया, ये स्टीयरिंग रिपेयर स्पेशलिस्ट है। तो वैसे इसका स्टीयरिंग का पूरा काम होगा, स्टीयरिंग खुलेगा। तो अभी हम गाड़ी गैराज में खड़ी करके जा रहे हैं। तो जैसे ही गाड़ी रिपेयर हो जाएगी भैया कॉल कर देंगे और हम गाड़ी लेने आ जाएंगे। तो गाइज़ मैं मैकेनिक के पास लेके आया तो उन्होंने बोला कि इसका स्टीयरिंग पूरा ख़राब हो चुका है। इसके जो बूट होते हैं वो पूरे कट चुके हैं, जिससे इसका पूरा पावर स्टीयरिंग ऑयल ड्रेन हो गया। तो वो बोल रहे हैं इसका स्टीयरिंग पूरा खुल के इसका पूरा तरीके से काम होगा। तो अभी मैंने गाड़ी गैराज में खड़ी कर दी है। उन्होंने 5 से 6 घंटे बताए हैं पूरा रिपेयरिंग टाइमिंग। तो जैसे ही गाड़ी होगी मैं वापस आपको पूरा बताऊंगा कि इसमें क्या क्या काम हुआ, क्या इसकी कॉस्टिंग आई। तो वीडियो में अंत तक बने रहें। The next day. तो गाइस आ चुके हैं हम गैराज में अपने ज़ायलो को वापस लेने। मैकेनिक का कॉल आ गया था कि आपकी गाड़ी रिपेयर हो चुकी है। बात करें इसकी आवाज़ की तो आवाज़ अब बिल्कुल इसकी जा चुकी है और इसका स्टीयरिंग बिल्कुल सही काम कर रहा है। तो इसमें जो यूजुअली हुआ है वो हुआ है इसका स्टीयरिंग पूरा रिपेयर खुल के, और इसके दोनों साइड बूट आते हैं वो दोनों रिप्लेस हुए हैं। तो मैं आपको बूट दिखाता हूँ कैसे आते हैं। तो इसके ये बूट आते हैं, ये दोनों साइड कट गए थे तो हमें नए मिले नहीं, तो हमने इसके ओरिजिनल सेकेंड हैंड लगाए हैं। तो गाइस गाड़ी अब बिल्कुल परफेक्ट चल रही है। इसके स्टीयरिंग की नॉइस बिल्कुल जा चुकी है और स्टीयरिंग भी इसका अब सही काम कर रहा है। बात करूँ मैं इसकी कॉस्टिंग की तो इसमें 2500 रुपये मेरे लगे स्टीयरिंग रिपेयर के। 1500 रुपये लिए इसके मैकेनिक ने जिसने इसको स्टीयरिंग को खोला और इसको वापस पैक किया। उसके अलावा 600 रुपये लगे इसके दोनों बूट्स के जो कि महिंद्रा के ओरिजिनल हैं, और 400 रुपये लगे इसके मेरे पावर स्टीयरिंग ऑयल के। तो ओवरऑल मेरा टोटल इसमें 5000 रुपये का खर्चा आया है। तो वीडियो में बने रहने के लिए धन्यवाद। ऐसे ही वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें एक्सप्लोर विद अस को। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय।